Anu and Lakshmi, aged 28 and 30, committed suicide by jumping from Ahmedabad's Ellis Bridge. One of them jumped along with her son, who was only 3 years old. What could have driven these two women to take their lives? Police found a suicide note left on a disposable plate, written with lipstick, which read, "We did not have any men with us." They wanted to make one thing clear. It wasn't a case of honor killing. Then why did they end their lives? On another note left on the pavement, they wrote, "We had distanced ourselves from the world so that we could unite. But the world did not let us live." On 8th June 2018, the two ran away from their homes in search of a place where they could live together. Unfortunately, they never found one. In this documentary, we met women in same-sex relationships who belong to small towns and villages. You will not see their faces. We won't tell you their real names or where they live. These women are scared, their lives under threat. They know their truth will have severe consequences. My sas jo hai jo tum shaadi karke aayi thi na mere mujhe aise pakda aur dhakka diya ki ye jo aayi hai na unko ladke mujhe pasand nahi hai do char din mein karke chhod denge tab samajh mein aa jayega सबसे ज़्यादा हम पकड़े गए थे तब पुलिस वाला हमें खुद से ही बोल रहा था मतलब कि तुम हिंदू और ये मुस्लिम है पूरे गांव में मतलब लड़ाइयाँ शुरू हो चुकी थी कि हिंदी मुस्लिम नहीं होना चाहिए उसे अलग करो ये घर वाले ऐसे बोलते हैं कि अगर तू यहाँ से चली जाएगी मिलेगी ना तो तुमको हम जान से मार देंगे डिस्ट्रिक्ट इन उत्तर प्रदेश A computer science professor and a single mother. She's been in a relationship with her current partner since last year. But growing up in a village as a girl who likes other girls wasn't easy. जब मैं क्लास सिक्स में पढ़ रही थी पहली बार डॉक्टर के मुंह से मैं बाहर बैठी हुई थी और वो मेरी मम्मी को मेरे चाचा को ये बात बता रहे थे कि आपकी बेटी जो है होमोसेक्सुअल है उनको लग रहा था कि होमोसेक्सुअलिटी बीमारी है डॉक्टर से उन्होंने पूछा कि इसका इलाज क्या है तब डॉक्टर ने कहा कि अभी तो फिलहाल शॉक ट्रीटमेंट लिया जाता है तो उन्होंने कहा कि क्या मेरी शॉक ट्रीटमेंट से मेरी बेटी ठीक हो जाएगी छोटी बहन जो थी वो मेरी बहुत चर्चिल मुझे बहुत प्यार करती थी तो उसने मुझे धीरे धीरे सारी बातें बताई दीदी आप सो बेहोश थी 5 दिन आप बेहोश रहते थे लेकिन आपको थप्पड़ मार चली जाती थी कि मैंने मैंने ऐसी बेटी क्यों पैदा कर दी ये है इस तरह की बातें वो हमसे करती थी सास जो है जो तुम शादी करके आई थी ना मैंने मुझे ऐसे पकड़ा और धक्का दिया कि ये जो आई है ना मेरे को लड़के मुझे पसंद नहीं है 2-4 दिन में करके छोड़ देंगे तब समझ में आ जाएगा जो भी पति पत्नी के बीच में होता है तो चलो ठीक है एक बात दूसरी हो जाती है लेकिन हर तो तब हुई जब एक दूसरी रात मेरे हस्बैंड की जगह मेरे ससुर फाट पड़े 2 या 3 दिन बाद मेरे दोस्त के मेरे हस्बैंड के दोस्त मेरे ससुर जी के दोस्त मतलब हैरानियत हो गई थी Sanjana ran away from her in-laws and filed for a divorce. A few weeks later, she found out she was pregnant, but she decided to keep the child. Anu and Lakshmi belong to the Thakur community, a socially and economically backward class in Gujarat. Both married with children. They met at work and fell in love. The police suspected that their families knew, which must have created tension in the two households.
The relatives of the two women did not even take their corpses back to their respective hometowns and completed the last rites in Ahmedabad itself. According to the police, this could have been because they were embarrassed and didn't want their neighbors to find out. When Zehra got her first job at a call center, she never thought she would fall in love with a girl who also happens to be a Hindu. For Rashmi, it was love at first sight. She was the one who proposed. मुझे उसकी आँखें बहुत अच्छी लगती हैं, उसकी टाइल, बातचीत करने का ढंग. The two would eat their lunch together, go for movies, and take rides on a scooty. When Zehra's family began to put pressure on her to get married, they both realized that it was time to run away. What they didn't know was the news of elopement of a Hindu-Muslim lesbian couple makes for a great headline, which would later become the cause of communal tension in their village. दोनों के साथ में ही फोटो खींची थी हमने जो एक बार सेल्फी तो वही फोटो उसमें आई थी न्यूज़पेपर में जिस वजह से किसी को ना पता चले तो भी पता चल जाएगा देख कर ही फोटो की वजह से 8-10 दिनों के बाद फिर न्यूज़पेपर में आ चुका था कि शर्ट पैंट पहनता हूँ एक्टिवा से चलाता हूँ ये हमारे दोनों का इतने गहरी फ्रेंडशिप है हमारे गाँव में ही बहुत ही हम दोनों के रिश्ते की वजह से जो न्यूज़पेपर में आया तो बहुत ही हड़बड़ी मच गई थी से खुद बोला कि मैं आप दोनों को लड़का ढूंढ के देता हूँ यहाँ पे पुलिस स्टेशन में हम आपका मंडप लगाएंगे और शादी कर देंगे फिर लास्ट में उसने भी ऐसा बोला कि इससे अच्छा तो तुम फैमिली वालों को भी परेशान करो हमें भी परेशान करो इससे अच्छा तो मैं आपको मेडिसिन देता हूँ वो खा के सो जाऊँ कहीं पर मर जाऊँ पुलिस वालों से लगा किसी भी तरह का सपोर्ट कुछ भी नहीं था वो सब फैमिली के साथ थे जाने से पहले तो बस ऐसा ही सोचा था कि नहीं पुलिस वाले हमारा स्टेटमेंट लेके वो तो हमें समझेगी फैमिली नहीं समझ रही है तो हम बस छूट जाएंगे पर जाने के बाद तो इतना बुरा लगा कि मतलब हमारे साथ कोई है ही नहीं ये भी हमारे साथ नहीं सब पैसों के साथ है जिसके पास पैसा उसके साथ ये हो अकॉर्डिंग टू द पुलिस अनु एंड लक्ष्मी स्पेंट देयर नाइट्स इन टेंपल्स एंड केप्ट मूविंग ड्यूरिंग द डे दे हैड सम मनी लेफ्ट which was found along with their belongings. After 3 days, having found no place for refuge or a person to turn to for support, the two committed suicide. Rajni Berwa and Uma Mahar, both 24 and belonging to the scheduled castes, have been together since they were in class 9. Their friendship found no acceptance in their village and was met with taunts and threats. Fearing the consequences on December 20th of last year, they got a document from the Rajasthan High Court to state that they could live together as a couple. But the document hasn't stopped the harassment from their families and villagers, and men continue to proposition them for friendship and setting. Man, TV mein dekho crime hall tha na crime hall. Wahan dekhi maine wo maine ki chori chori in court marriage ho jaye. Maine ki aapko bhi karanga. To wahan pe dekha ki do ladkiyon ne shaadi kar li hai. Haan. जैसे पति पत्नी रहते हैं ना एक साथ वैसे रहते हैं हम 15 साल हो गए जब से मैं उससे बोलती हूँ कि मतलब कि उसके घर वालों से वो एक भी रुपए नहीं ले बस रोटी सब्जी खाती है उनके घर से बस वो न कपड़ा लगता मतलब जो भी चीज की जरूरत पड़ती है ना मैं देके आती हूँ उसको वहाँ जाके हेलो दिल्ली से बोल रही हूँ वत्सला हाँ मैम नमस्ते आज फोन मैम हाँ बोलो झगड़ा हो गया था घर पे मतलब कि मेरे को है ना से बात नहीं करने दे रहे और उसको फोन दे रखा था ना मैंने वो छीन लिया मतलब उससे मेरी बात ही नहीं हो पा रही नहीं मेरे को घर से जाने दे रहे उससे मिलने के लिए गांव वालों ने मतलब घर वालों से शिकायत कर दी कि ये रोज रोज आती है यहाँ इससे मिलने के लिए मैम 18 तारीख को बात की थी मैंने उससे बस उसके बाद में बात नहीं हुई हमारी फोन छीन लिया मारपीट कर दी हम दोनों के साथ में दोनों के घर वालों ने अभी आप लोग सोच क्या रहे हो आप दोनों हम दोनों अगर जो दिन मिल गए ना वह दिन ही हम यहाँ से चले जाएंगे अगर रहवा भी नहीं दियो ना तो हम मतलब मर जाएंगे खौजार पर दोबारा यहाँ को ना घर The police have filed an FIR against Anu and Lakshmi under Section 302 for the alleged murder of the child. They said the women might have wanted to commit suicide, but the child did not. Three months after Anu and Lakshmi killed themselves, the highest court in India read down Section 377 that curbed their right to live and love as same-sex couple.
Anu and Lakshmi weren't there to celebrate. They weren't there to kiss, love and hug like other joyful, tearful couples. But perhaps those couples will love enough and live with the freedom that might have been Anu's and Lakshmi's, had they still been alive to see it. जो पुलिस वाला है उसे भी पता चलना चाहिए कि 377 क्या है, पब्लिक को भी पता चलना चाहिए कि 377 क्या है, जिसकी वजह से हमारे जैसे जिसने सुसाइड किया है अगर वो पुलिस स्टेशन में जाए तो उस पुलिस वालों को पता होना चाहिए कि ये 377 है, हमें उसको सहारा देना चाहिए। ये तो एक बार जब मैं मुंबई गई थी कॉलेज के ये कंपनी के काम से, तो मेरी मुलाकात जो है उससे हुई थी। शुरुआत भी हमारी लड़ाई से शुरू हुई थी, धीरे धीरे कैजुअल रिलेशनशिप, कैजुअल से हम लोग आज सीरियस रिलेशनशिप में हैं। न्यू नाउ आई एम इन एंगेज। कितना टाइम हो गया आप लोगों के साथ? एक साल हो गया है। उसी ने प्रपोज कर दिया था, मेरी तो हिम्मत थी नहीं। क्या कहा उन्होंने? क्या मैं तुम्हारे बच्चे की दूसरी मम्मी बन सकती हूँ, क्योंकि वो भी एक सिंगल मदर ही है। मैंने कहा तुम मेरे बच्चे की मम्मी बन जाओ, मैं तुम्हारी मम्मी हमारे बच्चे की मम्मी बन जाती हूँ, इस तरह फैमिली पूरी कंप्लीट हो जाएगी। मैंने कहा तुम जितना आसान समझ रहे हो ये चीज़ सही नहीं, आसान नहीं है। ठीक है, आसान नहीं है तो बना लेंगे। दिस इज माय एंगेजमेंट रिंग, लुकिंग फैबुलस।